ये दोस्तों, आज हम बनाएंगे रोहू मच्छी की करी। मैंने इधर ली हूँ 1 किलो रोहू मच्छी, जिसको मैंने अच्छे से क्लीन करके रख दी हूँ। अब हम इसके लिए पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने इधर ब्लेंडिंग जार ली हूँ। इसके अंदर अब हम डालेंगे राई, चम्मच और आधा ली हूँ राई। इसके अंदर अब हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, इसके अंदर अब हम डालेंगे एक बड़ा सा कांदा। इसके अंदर मैं अभी डाल रही हूँ एक बड़ा लहसुन। मैं छिलके के साथ डाल रही हूँ, इसका छिलका निकाल के ही डालिए। आधा इंच अदरक, 10 से 12 सूखी मिर्ची। आप चाहे तो इसके जगह लाल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। मैं 2 टमाटर ऐड कर रही हूँ और इसको मैंने एक पेस्ट बना दूंगी। और पानी भी मैं इसके अंदर छोटे गिलास में 1 गिलास पानी भी ऐड कर दी हूँ। अब मैं उसको पेस्ट बना दूंगी। दोस्तों, मैंने इसका पेस्ट बना दी हूँ। अब मैं उसको साइड में रख दूंगी और मच्छी में थोड़ा नमक और हल्दी डाल के उसको थोड़ा फ्राई कर दूंगी तवा में। देखिए दोस्तों, अब मच्छी के अंदर मैं अभी डालूंगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। अब हम दोस्तों उसको अच्छे से मिला देंगे। अभी हम उसको तवा में फ्राई करेंगे, इसीलिए मैंने गैस ऑन करके तवा भी गरम कर चुकी हूँ। अब हम इसके अंदर तेल थोड़ा डाल के मच्छी को रखेंगे। देखिए दोस्तों, अभी हमारा तवा गरम हो चुका है। अब हम उसके ऊपर थोड़ा ऑयल डालेंगे। अब हम मच्छी को एक एक करके उसके ऊपर रखेंगे। अब हम उसको दूसरे साइड को पलट देंगे। अब हम उसका दूसरे साइड को फिर से पलटेंगे। देखिए दोस्तों, अब हमारा ये हो गया है। अब हम उसको एक प्लेट में निकाल देंगे। ऐसे ही हम सारे मच्छी को फ्राई करके रखेंगे। बाकी की मच्छी को भी हम ऐसे ही रख देंगे। देखिए दोस्तों, मैं सारी मच्छी को फ्राई करके निकाल दी हूँ। अब हम उसका करी बनाएंगे। चूल्हे के ऊपर कढ़ाई बिठा दी हूँ और कढ़ाई भी हमारा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर डालेंगे तेल। मैं इधर बड़े चम्मच से 4 से 5 चम्मच सनफ्लावर ऑयल ली हूँ। अब मैं इसके अंदर डालूंगी कांदा। अब मैं इसके अंदर डाली हूँ मीडियम साइज के प्याज, और मैं पेस्ट में भी एक बड़ा सा प्याज डाली थी। अब हम ये प्याज भी हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर पेस्ट को डालेंगे। तो जो राई का पेस्ट था मैंने इसके अंदर अभी डाल दी हूँ। अब हम उसको अच्छे से मिलाएंगे। 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया। अब हम दोस्तों उसको मिला देंगे और उसको हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे ताकि ये पेस्ट से कड़वाहट आ जाएगा। तो अब हम इसके अंदर पानी ऐड कर देते हैं। ज़्यादा भी जूस चाहिए तो आप 3 गिलास भी पानी कर सकते हैं। क्योंकि मेरे पास 1 किलो मच्छी है तो इसीलिए मैंने पानी 2 गिलास और आधा ऐड कर दी हूँ। और इसको मैंने अभी कवर कर दूंगी। जब इसके अंदर से उबल आ जाएगा तो तभी हमें मच्छी को डालना है। गैस के आंच को हम मीडियम हाई पे ही रखेंगे। का ढक्कन हटाएंगे। के अंदर उबल आ चुका है तो उसको हम और 2-3 मिनट के लिए उबालने देंगे। फिर उसके बाद हम इसके अंदर मच्छी ऐड करेंगे। 2 से 3 मिनट हो गया है। अब हम इसके अंदर मच्छी ऐड करेंगे। तो
मैंने सारे मच्छी को ऐड कर दी हूँ। अब हम टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। मैं जब मच्छी फ्राई की थी तो तभी मैं आधा चम्मच नमक डाली थी। तो अब मच्छी के टेस्ट के हिसाब से अब हम नमक डालेंगे। अब हम थोड़ा सा उसको ऐसे हल्के हल्के मिलाएंगे। ऐसे ही मीडियम हाई पे ही बनाएंगे और उसको हम कवर कर देंगे। अब हम उसको 10 से 15 मिनट के लिए कवर कर देंगे, फिर इसके बाद हम देखेंगे। चलिए दोस्तों, अब 10 मिनट हो गया है। अब मैं इसका ढक्कन हटाऊंगी और उसको मैं थोड़ा मिलाऊंगी मच्छी को। उसको हम थोड़ा बीच बीच में से मिलाना पड़ेगा। अब हम उसको फिर से 5 से 10 मिनट के लिए कवर कर देंगे। देखिए दोस्तों, 10 मिनट हो गया है। अब मैं इसका ढक्कन हटा दूंगी। और उसको मैं थोड़ा मिलाऊंगी। ये अब हमारा पक चुका है, ये बन चुका है। तो अभी मैं गैस ऑफ कर दूंगी। अब मैंने उसको कवर करके 2 से 3 मिनट के लिए रखूंगी, फिर उसको मैंने प्लेट में निकालूंगी। 2 मिनट हो गया दोस्तों। अब मैं उसका ढक्कन हटाऊंगी। अब मैंने मच्छी को एक प्लेट में निकालूंगी। मैंने मच्छी को एक प्लेट में निकाल दी हूँ। अब हम इसके ऊपर धनिया पत्ता थोड़ा ग्राइंड, आप चाहे तो मच्छी करी के अंदर भी धनिया पत्ता डाल सकते हैं। ये दोस्तों, ये अब हमारा मच्छी करी बन के रेडी है। ये मैंने हमारी उड़ीसा की स्टाइल में बनाई हूँ और इसको हम उड़ीसा में रोहू मच्छी का बेसरो भी बोलते हैं। तो आप इसको दाल चावल के साथ या फिर रोटी के साथ या खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है और ये बहुत ही टेस्टी भी बनता है।